मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज के नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो ये पिया हमने ठंडा पानी। अब आज हमने किया बहुत देर तक योगा। तो योगा से बेसिकली फ्रेंड्स आदमी को फिजिकल और मेंटली और इंटरनली तीनों रूप से स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। कभी कभी कुछ लोग होते हैं कि जिनकी बॉडी बहुत स्ट्रांग होती है बट माइंड स्ट्रांग नहीं होता है। तो उसके बाद हमने हल्का सा नाश्ता करके एप्पल खा लिया। और ये आज का थॉट ऑफ द डे है कि एक ही दिन में सारी चीज़ें चेंज करने की कोशिश मत करो। It takes time, one by one, day by day. Thanks friends, cheers.